बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी मैं उस्मानुल्लाह। आज पाक टेस्टी फूड से आपके लिए लेके आ रहे हैं पेस्ता सैलड, जो बहुत टेस्टी होता है। आइए देखिए किस तरह बनता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप देख सकते हैं कि पानी हमने चूल्हे पर चढ़ा दिए और इसमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल और साल्ट जो सा वो मिक्स कर लिए। अब हम वेट करते हैं जब तक ये गर्म होता है। उतनी देर में हम कटिंग की तरफ जाते हैं। इसको दरमियाना साइज का हम काटेंगे। अब यह ग्रीन वाली है, इसके भी छोटे पीसेस करके इसको भी इसमें मिक्स कर लेंगे। ये कुछ अदर टमाटर है, इसके हम सिर्फ दो दो पीस करेंगे। और इसको एंड में जो सा वो मिक्स करेंगे। इसको बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे, दरमियाने साइज का। इसको भी ऐसे मिक्स करने के लिए तो बोल में डाल देंगे। पानी में उबाले आने शुरू हो गए थे और इसमें हमने पास्ता जो उनसे वो डाल दी। अब तकरीबन ये 7-8 मिनट जो उनसे वो लेंगे। जितनी देर में पास्ता रेडी होता है उतनी देर में हम ये ब्रेस्ट रोस्ट इसको हम दरमियाने साइज के पीस करके उसी बोल में डाल देते हैं, जिसमें हमने मिक्स करना है इसको। और इसमें नमक जो सा वो शामिल है चिकन में। इसको हमने काट लिया सारे को और बड़े से किसी बोल में डाल के इसको ग्लव्स पहन के अच्छी तरह जो सा इसको मिक्स कर ले। और याद रहे अभी तक हमने इसमें टमाटर नहीं डाले, वो पास्ता को मिक्स करने के बाद फिर उसमें डाल के एक दफ़ा मिक्स करेंगे उसे। अच्छी तरह इसको मिक्स कर लें कि चिकन और ये सारा जो सा मिक्स हो जाए। इस पास्ता हमारे तैयार हो चुके हैं। अब इसमें से हम इसको निकाल के थोड़ी देर ठंडा करते हैं, उसके बाद इसको मिक्स करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पास्ता जो सा वो हमारे ठंडे हो चुके हैं। अब इसको हाथों की मदद से अच्छी तरह जो सा इसको मिक्स कर लेंगे।
माशाल्लाह सैलड हमारा तैयार हो चुका है। अब जो टमाटर हमने काटे थे वो इसके ऊपर लगा दिए। साथ हमने इसमें ये जैतून के छोटे पीसेस करके, साथ ये फीटा चीज़ जोन्स है, साथ ही लेमन के पीसेस। अपने टेस्ट के मुताबिक आप लेमन इस पर डाल सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पे हम थोड़ा सा लेमन डालते हैं और इसको टेस्ट करते हैं। माशाल्लाह बहुत टेस्टी बनी है। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन करिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट किसी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।